कि अरे भैया, अगर आपकी शादी हो गई हो तो ज़रा नीले और हरे ड्रम से नज़र हटाकर मिक्सर पर नज़र डालो। मेरे भाई, एक खबर आ रही है कि एक औरत ने अपने ही पति को जान से मारकर इसके छोटे छोटे टुकड़े करके मिक्सर में चटनी बना दी। और मेरे भाई ज़रा सोचो, ये बात सुनकर तो मैं बहुत तंग हो गया। और मेरे भाई, एक महिला ऐसा काम कर सकती है? मेरे भाई, आप लोग सतर्क रहें। और मेरे भाई, अगर आपके घर मिक्सर हो तो इसे ख़राब कर कर रखें। और मेरे भाई, इस खबर को अपने दोस्तों के पास भी ज़रूर पहुंचा दें। और आप भी सही रहें और दोस्तों को भी सेफ बनाएं। इसीलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।